वालेकुम व्यूअर्स। आज हमारे पास ये वॉशिंग मशीन है। मॉडल नंबर है इसका KWM 950 SA और ये केन वुड की वॉशिंग मशीन है। इस मशीन में प्रॉब्लम ये है कि इसके जो गियर हैं वो ख़राब हो गए हैं। इसमें जो गियर बॉक्स होता है वो हमें चेंज करना पड़ेगा। और इसको चेक करने का सबसे आसान तरीका ये है कि ये हमारे पास जो वॉशिंग मशीन के अंदर फूल है, अगर हम इसको घुमाने की यूँ कोशिश करेंगे तो ये देखें ये स्लिप कर रहा है। ये प्रॉपर जो है वो मूव नहीं कर रहा है। और इस वॉशिंग मशीन में एक साइड पे जब इसको हम चलाते हैं तो ये वन साइड क्लॉकवाइज ये ठीक चल रही है एंड एंटी क्लॉकवाइज जब ये रोटेट करती है तो इसमें गियर प्रॉब्लम करते हैं। तो इसमें हमें गियर चेंज करना पड़ेगा। इसमें आसान तरीका ये है कि इस मशीन को सारा खोलने की ज़रूरत आपको नहीं होती और बहुत इजीली आप इसका जो गियर सेट है वो रिमूव भी कर सकते हैं और न्यू इंस्टॉल भी कर सकते हैं। तो चलिए मैं आपको बताता हूँ कि हम इस वॉशिंग मशीन में गियर सेट कैसे रिमूव करेंगे और फिर नेक्स्ट कैसे हम इंस्टॉल करेंगे। तो सबसे पहले यहाँ पर अगर हम देखें तो ये इसके सेंटर पे एक ये कैप लगी हुई है। ये कैप जब हम रिमूव करेंगे तो इसके नीचे एक स्क्रू लगा होगा, वो हमें रिमूव करना पड़ेगा। ये देखें ये इसकी कैप रिमूव हो गई है और ये इसके नीचे स्क्रू है। ये स्क्रू ड्राइवर की मदद से हम स्क्रू रिमूव करेंगे। ये आप फ़िलिप्स स्क्रू ड्राइवर की मदद से इजीली रिमूव कर सकते हैं। इतना कोई इसमें ये बड़ा मसला नहीं है और इसमें आप बहुत आसानी के साथ गियर सेट चेंज कर सकते हैं। ये देखिए ये हमने स्क्रू रिमूव कर दिया है। ठीक है, अब हम इस फूल को उठाएंगे ऊपर की तरफ किसी तरह से। ये हमने इसका जो फूल है वो रिमूव कर लिया है। इसके नीचे आप ये देखेंगे तो ये इसके नीचे ये एक वॉशर लगी होती है। ठीक है, और ये सिंपल है, ये हम दूसरी साइड से इसको इजीली रिमूव कर लेंगे। ये हम घर में भी इजीली कर सकते हैं, के लिए हमें मार्केट ले जाने की भी खास ज़रूरत नहीं है। काफ़ी आसान तरीका है। इसके बाद हमने ये करना है कि इसकी बैक साइड पे ये एक प्लेट लगी हुई है, हम इसको रिमूव करेंगे। इस मशीन को नीचे से पूरा खोलने की हमें ज़रूरत नहीं होगी, हम यहीं से इसको इजीली रिमूव कर लेंगे। ये गियर बॉक्स है, ये हमने निकाल लिया है। तो इसकी जगह पे हम ये न्यू गियर बॉक्स लेकर आए हैं, तो ये हम उसकी जगह पर लगाएंगे। इसके लिए हम इसको यहाँ पर और इस जगह पर स्मूथ बॉन्ड लगाएंगे ताकि ये फिक्स हो जाए और यहाँ से लीकेज वगैरह ना हो। तो इसके लिए हम अच्छी तरह से यहाँ पर स्मूथ बॉन्ड लगाएंगे और इसको हम तकरीबन 4-5 मिनट के लिए रख देंगे ताकि स्मूथ बॉन्ड थोड़ी सी फिक्स हो जाए और ज़्यादा फ्लो ना करे। यहाँ पर भी हम स्मूथ बॉन्ड लगा देंगे। अब बारिश शुरू होगी। अब बारिश होगी। इसको हम 4-5 मिनट के लिए खुश्क होने के लिए रख देंगे। ये हमने गियर बॉक्स इंस्टॉल कर लिया है और मशीन को हमने सीधा कर दिया है और अब हम इसमें वापस जो फूल है इसको लगा देते हैं। अब बोलो।
उसके बाद ये कैप भी वापस लगा देंगे। मशीन को हम स्टार्ट करके चेक करते हैं। मशीन को हम ऑन करेंगे, देखिए मशीन बिल्कुल अपनी ओरिजिनल हालत में आ चुकी है। और अब देखिए ये बिल्कुल हाथ लगाने से भी ये रुक नहीं रही, और इसी तरह ये कपड़ों के साथ भी इसी तरह बिल्कुल नहीं रुकेगी। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो